औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम ग़ुलाम अब्बास है और मेरा ताल्लुक़ गिलगित बल्तिस्तान से है और इस वक्त मैं कराची में रहाइश पज़ीर हूँ। तो मेरे साथ पिछले कुछ अरसे से ये नज़र ज़ुकाम का मुझे शिकायत था और छींके वग़ैरह का। तो मुख्तलिफ़ डॉक्टरों से मैंने दवाइयाँ ली, लेकिन मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं हुआ। और फिर मौजूदा सूरत हाल में जो वायरस चल रहा है, इस वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशानी का भी शिकार था। फिर मैंने तिब्बे अहले बैत अलैहिस्सलाम की जो दवाई है दारुल इमाम हुसैन काज़िमुल वो मैंने इस्तेमाल करना शुरू किया और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, और 2 से 3 खुराक लेने के बाद ही मैं बिल्कुल सेहतयाब हो गया। इस हवाले से मैं जनाब जानिल शाह काज़मी साहब और जनाब अरवा मोहसिन साहब का हस्ताए दिल से मशकूर व ममनून हूँ कि उन्होंने अनथक मेहनत की, उन्होंने कोशिश किया और ये तिब्बे अहले बैत अलैहिस्सलाम के ऊपर उन्होंने काम किया। तो आज उन्हीं की बनाई हुई दवाइयों से हमने इस्तिफ़ादा हासिल किया। तो मेरे तमाम मोमिनीन से गुजारिश है कि बराए मेहरबानी जितना हो सके एलोपैथिक दवाइयों की जगह पे जो है तिब्बे अहले बैत अलैहिस्सलाम इस्तेमाल करें। अल्लाह हम सब कामयाब नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।